ये देखिए, ये पिच बाउल है, बिल्कुल लग्जरी आर्टिकल है, वेल फिनिश्ड है, अंदर पॉलिश की हुई है। आप किसी प्रकार का आर्टिकल इसमें रख सकते हैं। ये बहुत ही शानदार पीस है और ये फॉरेन में एक्सपोर्ट होता है। और हम इसकी जो प्राइस रखी हमने इसकी, अभी जो हम दे रहे हैं ये 350 रुपये में इसको आपको दे सकते हैं। अगर आपको ये लेना हो तो आप काइटिन पे स्टोन से संपर्क कर सकते हैं। देखिए बिल्कुल लग्जरी आर्टिकल है, ढक्कन लगा हुआ है पूरा शानदार फिनिशिंग के साथ में।